क्या आपको पता है कि हमारे फ्री फायर में जो गेटलिंग गन है वो रियल लाइफ में कैसा दिखता है और उसका जो रियल लाइफ में जो वेट है वो कितना है। तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को जो है उसके बारे में बताना चाहता हूँ। तो गाइस, इससे पहले इस वीडियो को जो है लाइक और चैनल को जो है सब्सक्राइब कर देना, ऐसे ही मज़ेदार और इंटरेस्टिंग वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। तो गाइस, आप जो स्क्रीन को देख ही सकते हो, ये है हमारा गेटलिंग गन और इस गन का जो वेट है वो है 77 से 80 kg।